murder on TV? ये आइडिया कहाँ से आया? एक्चुअली ये आइडिया 6 साल से मेरे पास था एंड बहुत सारे लोग के पास गया था कि लाइक दिस इज अ न्यू स्क्रिप्ट, दिस इज अ न्यू आइडिया. तो जिस तरह से बोला गया, अरे यार ये क्या आइडिया है क्या, बहुत सावधान इंडिया देख रहा है तू. सो आई लाइक अच्छा, तो पहले तो वो स्क्रिप्ट नहीं थी, तो मेरे को ये जो बोल रहा है मुझे बहुत सावधान इंडिया देख रहा है, ये खुद ही देख रहा होगा एक्चुअली. सो दैट्स द रीजन उसको ये आइडिया आया कि मैं बहुत देख रहा हूँ. सो लाइक वाई नॉट शो समथिंग के बिकॉज आई डोंट थिंक सो ये लोग जो भी टीवीज देखते हैं दे वॉन्ट टू सी वॉट दे वॉन्ट टू सी. इट्स लाइक जो चैनल दिखा रही है वो लोग वो देख रहे हैं. आई कॉन्ट, अगर मैं स्किप भी करूँ आई सी सम अदर शो. सो मेरे को ठीक है ऐसे कुछ करता हूँ कि जो मुझे दिखाना है दे विल सी इट. सो उसमें से मैंने एक, हम लोग ने, मी एंड माई राइटर मिस्टर समीर अरोरा, ही भी एक कॉन्सेप्ट बनाया जहाँ पे जाना चाहो तो भी जा नहीं सकते, आपको देखना ही पड़ेगा. सो दैट्स द कॉन्सेप्ट वी हैव मेड. इट्स अ लाइव मर्डर ऑन टीवी, विटनेसिंग अ लाइव मर्डर. It looks fantastic and I can't wait to see this film. Congratulations already. That's fantastic. All right, Sana, agla sawal tumhare liye. How lucky are you? Debut mein ek nahi, teen heroes. How does that make you feel? Well, it's taken quite long to reach here and I'm very, very grateful to Vishal and T-Series for believing in me, especially when you lose the belief in yourself. I think that's very, very important to give me back the confidence that I lost somewhere. And I'm very excited. As you can see, I've given my heart and soul to Wajah Tum Ho. And definitely, the way the responses are coming, that will be my reason. Like, it will definitely be something that I'm going to cherish all my life for sure. Absolutely. Give it up for the gorgeous Sana Khan, please. आपने कहा कि confidence gaining is important. मैं एक बात जरूर कहूंगी, आपको देख के बहुतों में कॉन्फिडेंस आ जाएगी इस फिल्म से. शुरू हो गया है. हो गया ना. आई थॉट एज मच. शर्मन, माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज फॉर यू. ओके, आई हैव सीन यू डू सो मच बिफोर बट दिस इज द फर्स्ट टाइम यू प्लेइंग अ कॉप एंड अ वेरी सेक्सी कॉप इफ आई मे से दैट. मैं बोल सकती हूँ ना ऐसे? ठीक है ना, बिल्कुल सही बोल रही हूँ ना? ठीक है. तो मैं जानना चाहूंगी, हाउ इज योर एक्सपीरियंस ट्राइंग टू प्ले अ कॉप फॉर द फर्स्ट टाइम? या अगेन, एक्चुअली फुल क्रेडिट टू विशाल एंड भूषण, यू नो, for again having the foresight and having the belief in their script, their belief in the actor that he'll be able to pull off something that I've never done before. Like you mentioned, a cop is not someone, a character that people generally see in me, by virtue of the perceptions I've created by the characters I've played. But this particular role that Vishal wrote for me, he had promised me in Hate Story 3 that now the next film that I make, I'm going to give you a role that you'll really you'll really thank me for. And that's the kind of role I have in this film. It's really exciting. It's a great mixture of quiet aggression with a lot of sense of humor that this particular character has. And it's been an absolute joy performing this. Also because of the nuances that Vishal as a director brings in for the actor and, you know, ups the challenge for you. So it's all in all been a great experience. In fact, aapka line hai film mein, aap kehte hain ki mujhe bhi maza aa raha hai aur mujhe kahin na kahin laga while playing this role bhi aapko bahut maza aaya. Yeah, I really had a great time, truly. Fantastic. Sharman Joshi, ladies and gentlemen, please put your hands together. Our next question, television ki sabse respected Ram ko, yani ki Gurmeet ko. Hi Gurmeet, how are you doing? I'm good, how are you? I'm good, thank you so much for joining us today. Your film looks great, by the way. And of course, Ram se ye super erotic thriller. काफी डिस्टेंस कवर कर लिया आपने? हाँ बिल्कुल. एक्चुअली जब सोचता हूँ कि पहला शो जो था वो राम था और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, बिल्कुल अलग है. लेकिन ये भी बहुत माना जरूरी है कि एज एन एक्टर आपको हमेशा अलग अलग किरदार करने को मौका मिलना चाहिए. और मुझे लगता है कि राम के बाद अगर कुछ अलग करने जा रहा हूँ वो मैं विशाल को थैंक्स कहना चाहूँगा, तीसरी इसको थैंक्स कहना चाहूँगा कि जो जिस कॉन्टेंट को हम कर रहे हैं, जो आप लोग देख रहे हैं, आई एम श्योर आप सबको बहुत पसंद आएगा. That's great. Thank you so much. The connection with television is really strong. I want to say that. That's pretty fantastic. Rajneesh, hi, how are you doing? Good, good. How are you? Good. I'm good. I'm just a little weak in the knees because you're so good looking. Should I get a chair for you? How was your experience? Please mujhe bataiye. My experience has been superb. I think firstly, again, I'd like to thank Vishal for this because I've never played a negative role before. And this is a very, very gray zone for me. You know, usually people associate me with maybe a positive, sweet, good looking, wo
बॉय नेक्स्ट शादी कर ले तुझसे वो रेमंड्स वाला फील आ रहा है हां जी तो बट विद दिस रोल आई थिंक दिस वाज प्योरली विशाल्स यू नो विजन एंड ही सेड कि यू नो लिसन टू इट एंड इफ यू लाइक इट देन यू नो आई वुड लाइक यू टू कम इनटू इट एंड आई लव्ड इट व्हेन आई हर्ड द स्क्रिप्ट व्हेन आई हर्ड माय रोल एंड purely this is Vishal's thing that you know I got into it and thank you so much sir thank you for doing it and I loved every bit of doing Wajah that's great thank you so much so bahut sari wajahain jo hain aapne hame de di hain aaj is stage par but I must say this and it wasn't really planned but I must say this the music is outstanding there are some songs jinhe sun ke hi logo mein matlab seetiyan taaliyan phootne lagi Vishal anything that you want to tell us about the music actually I just want to thank Bhushan Kumar for this because I don't think so jab maine Hey Story 2 ki thi tab knowledge itni thi music ki Hey Story 3 ki to thodi badi unke sath baat karte karte aur Wajah Tum Ho mein kafi kuch badi hai par unhone ek bahut hi achhi baat boli thi thoda unhone ye bola tha ki like mereko sir I think 100% you know everything about the music ki nahi Vishal main 95% hi rakhta hu 90% rakhta hu kyunki abhi 100% bol dunga to main best leke nahi aunga तो कहाँ ना कहाँ 5 या 10% में हमेशा छोड़ देता हूँ कि एवरी फिल्म में प्रूव करूँ आई थिंक इट गोज़ विद टी सीरीज एवरी डिपार्टमेंट वो लाइक पी आर हो लाइक विनोद भानुशाली हो या भूषण कुमार हो या एवरी वन द प्रोडक्शन अजय कपूर द वे दे डू इट इट्स फैंटास्टिक Absolutely. Thank you so much for that. And of course, hamari jo press and media log hain yahan par. Hi guys, it's time for you. It's open for questions. Are you ready? The first question Vishal. For the house. Vishal. Yeah, Vishal here. यार आशी फ्रॉम म्यूजिक इंडिया ओके यार विशाल सवाल ये है कि दो सक्सेस फिल्में दोनों सक्सेस रही आपकी हेट स्टोरी की सीरीज की और आप ही आपने जो वजह तुम में जो फिल्म किया ट्रेलर देख के ऐसा लगता है हर एक वजह है हिट बनाने के लिए लेकिन आपको क्या लगता है क्या होने वाला है बॉक्स ऑफिस पे सी बॉक्स ऑफिस तो कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता यार अगर पहले से प्रेडिक्ट करता तो मैं अभी से सक्सेस पार्टी कर लेता बट वो तो मूलना मुश्किल है वो तो फ्राइडे को ही पता चलेगा बट वी नो कि हम लोग ने बहुत ही एक नया कंटेंट बनाया नई स्टोरी है जिसमें सबके जो इन्वॉल्वमेंट है चाहे मैं टेक्नीशियन की बात करूँ चाहे एक्टर्स की बात करूँ अभी जो पीआर है पोस्ट प्रोडक्शन चल रहा है सबकी मैं बात करूँ सब ने अपना 100% दिया है सो आई थिंक ऊपर से वुड लाइक टू टेल यू अभी जैसे हम लोग एंटर हो रहे थे पता चला कि बैक एंड से पता चला कि वी हैव क्रॉस्ड 1 मिलियन व्यूज इन 7 आवर्स एंड दैट्स ह्यूज सो आई थिंक कहाँ ना कहाँ अभी ये आंसर मिल ही गया अभी आप लोगों को भी अच्छा सना अभी तक तो लगा था कि विशाल की फिल्म से जरीन खान ने बोल्डनेस की साथ सारी हदें पार कर दी थी अभी ट्रेलर में दिखा काफी आप बोल्ड नजर आए कुछ कहेंगे आप आई थिंक जो भी फिल्म है इट्स अ फिल्म ऑब्वियसली इट्स अ फैंटेसी दैट यू लिविंग विद एवरी फिल्म दैट यू वॉच सो आई ऑलवेज फील दैट एक्ट्रेस हैज़ टू बी प्रिटी एंड डिजायरेबल देन कम्स एक्टिंग विच इज़ वेरी अगेन वेरी इंपॉर्टेंट डिपेंडिंग ऑन वॉट रोल यू प्ले एंड बोल्डनेस की सारी हदें तो मैंने पार नहीं की ऐसी कुछ फिल्में अभी रिलीज हुई है जहाँ पर पूरी हदें पार हुई है बट आई थिंक इन दैट ग्राउंड आई एम स्टिल वेरी शाय एंड आई थिंक इतना कुछ तो इफ यू वॉन्ट टू बिकम एन एक्ट्रेस इतना ओपन होना बहुत जरूरी है अदरवाइज आई कैन डू अ रिलीजियस फिल्म इफ आई एम नॉट ओपन टू दिस विशाल हाय कमलिया फ्रॉम E24 हाय विशाल आपसे जानना चाहूंगा कि हेड स्टोरी 1, 2 एंड 3 इरोटिक रोमांटिक अभी ये इरोटिक थ्रिलर मूवी है आपकी तो ये क्या आपका एक जो प्लान है कि इरोटिक ही बिक सकता है मार्केट में मीन्स लाइक इरोटिक ही आप बेच सकते हैं आप जो ऑडियंस को दिखाना चाहते हैं तो क्या ये वजह रही कि आप इरोटिक की मूवी करते हैं नहीं वो वजह नहीं रही है एक्चुअली पहली बात सबका एक जॉनर होता है तो इनिशियली मैं अपना एक जॉनर बिल्ड कर रहा हूँ कि लाइक अब्बास मस्तान है सबका एक जॉनर है तो हम जस्ट बिल्डिंग अप द जॉनर और रही इरोटिक ही चल सकती है और कोई बना नहीं रहा है और कोई बनाएगा तो मैं दूसरी कुछ बना लूँगा तो हम जस्ट एक रेस जो होती है और एक कॉम्पिटिशन में छोड़ के जा रहा हूँ कि या फिर मेरे से बनाओ या मेरे से ऊपर बनाओ क्या एक हॉलीवुड का फ्लेवर भी इसमें देखने मिल सकता है इसमें सॉरी हॉलीवुड जो हॉलीवुड फ्लेवर रहता है क्या आप इसमें हॉलीवुड फ्लेवर भी डाल रहे हैं इसमें सी एक्चुअली मैं ही बोलूंगा कि मैं हॉलीवुड डाला हूं तो कोई मानेगा नहीं इट्स अबाउट द ऑडियंस टू सी एंड से क्या हॉलीवुड फील आ रहा है और आज जब से ट्रेलर सुबह से लॉन्च हुआ है काफ़ी मैसेजेस FB पे ट्विटर पे ये तो दिख रहा है कि इट्स अ वेरी हॉलीवुड फ्लेवर दिख रहा है सो आई एम वेरी हैप्पी टू नो दैट सना आपसे जानना चाहूँगा कि वजह तुम हो क्या वजह रही इस फिल्म को करने में आपकी
आई थिंक बहुत सारी वजह थी, बट आई थिंक सबसे इम्पॉर्टेंट वजह वॉज टू बी अ पार्ट ऑफ अ राइट प्रोजेक्ट. आई थिंक आफ्टर माई लास्ट फिल्म द कैमियो दैट आई प्लेड, आई थिंक आई हैव वेटेड फॉर टू ईयर्स. और जब इंसान दो साल तक वेट करता है तो डेफिनेटली वो कोई राइट प्रोजेक्ट के लिए ही वेट करता है. एंड जब मुझे पता चला और जब मैंने स्क्रिप्ट सुनी, आई थॉट कि जो मेरा दो साल का वेट था, इट इज़ एब्सोल्युटली वर्थ वेटिंग. और ये फिल्म डेफिनेटली एक धमाकेदार फिल्म होगी, ऑफकोर्स बिकॉज वी हैव विशाल ऑन बोर्ड. एंड जब आप कोई फिल्म साइन करते हो, आप ऑब्वियसली सोचते हो कि कैसा होगा. एंड विशाल की दोनों फिल्में हिट थी, तो कहीं ना कहीं अंदर एक कॉन्फिडेंस था कि ये भी कहीं ना कहीं हिट होगी. और हिट होना सबको पसंद है, सो आई वॉज लाइक वाई नॉट. और फर्स्टली फुल फ्लेज्ड हीरोइन हूँ मैं इसमें फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम इन बॉलीवुड, सो यू कैन सी दैट आई एम, इट्स माई इंट्रोडक्शन फिल्म. एंड या आई होप द जर्नी गोज गुड फ्रॉम योर. क्या कॉम्प्लीमेंट मिला है सुबह से अभी तक आपको? कॉम्प्लीमेंट ही मिल रहे हैं. कुछ खास कॉम्प्लीमेंट आपको जो मिला है इस मूवी के ट्रेलर को देख कर? शर्मन, आप विशाल से काफी दिनों मतलब स्टार्टिंग से जुड़े रहे हैं स्टोरी से, तो इस मूवी में क्या खास रहेगा आपके किरदार में, और किस तरह का किरदार आप प्ले कर रहे हैं इस मूवी में, अगर थोड़ा बता सके तो? जैसे कि हमने एक्चुअली शुरुआत में बात की थी, इंस्पेक्टर का किरदार निभा रहा हूँ और पहली बार निभा रहा हूँ, और बहुत ही बेहतरीन कैरेक्टर है इन टर्म्स ऑफ बहुत दोनों चीज़ों का अच्छा मिश्रण है, सेंस ऑफ ह्यूमर भी है और क्वाइट अग्रेशन भी है. और बंदे की इस फिल्म में एक छोटी सी बेटी भी है, तो अनफॉर्चुनेटली इस बारी एरोटिका का जो जो स्पेस है वो मेरे नसीब नहीं आई है, शायद अगले साल. गुरमीत, आपसे जानना चाहूँगा, आपकी वाइफ से कुछ कॉम्प्लीमेंट मिले हैं इस बारे में? बिल्कुल, मुझे लगा था कि आज पिटाई खाने वाला हूँ. सुबह जैसे उठा तो मतलब आप देख सकते हैं कि 8 बजे के बाद हंगामा स्टार्ट हो गया था, तो मुझे लगा कि घर पे हंगामा होगा कि नहीं. मैंने देबिना को दिखाया और सच बात मैं बता रहा हूँ आपको, देबिना का रिएक्शन यही था कि गुरमीत हिट है ये. और जब बीवी के यू नो जबान से ऐसी बातें आती है तो मुझे लगता है कि बहुत दिल में बहुत खुशी होती है. इनफैक्ट मैंने विशाल को भी ये बात कही. एक्चुअली कभी बीबी या गर्लफ्रेंड उस टाइम पे रिएक्ट नहीं करती, वो जब रिएक्शन आएगा धीरे धीरे, एक हफ्ते बाद आएगा, कल आएगा या रिलीज के बाद आएगा, पर आएगा जरूर. वैसे रिएक्शन थोड़े धीरे तो अभी खुश होना है तो खुश हो जा. अच्छा, कुछ टाइम है खुश होने के. सब साइलेंस हो गए. ओके शर्मन, हाय, क्या हो रही हो? हाय, आई एम कानिका फ्रॉम आई कार्मेन. सो आपको अभी 8 Story 2-3 में देखा गया था, काफ़ी मतलब आपका स्टीमी रोल रहा है, बट यू नो वी हैव नेवर सीन यू, आई मीन नॉट नेवर, काफ़ी टाइम से आपको कॉमेडी जॉनर में नहीं देखा है, एंड पीपल आर मिसिंग यू ऑन स्क्रीन एंड फैन ऑफ योर, सो व्हेन कैन वी एक्सपेक्ट दैट? सून एक्चुअली, वी जस्ट बिगन शूटिंग फॉर अ फिल्म एंड होपफुली नेक्स्ट ईयर सम टाइम सना इज आल्सो पार्ट ऑफ दैट मूवी. ओह, विल सी इट सून. सो व्हाट इज द नेम ऑफ द फिल्म? वी आर टॉकिंग अबाउट वजह टुनाइट, टुडे, सॉरी सर. ओके, सो गुरमीत, या हाय. सो आपको मतलब जब आप सीन्स कर रहे थे, देविना को तो पता ही होगा कि आप ऐसे कुछ सीन्स का स्टीमी सीन्स है फिल्म में, तो आपको काउच पे नहीं सुलाया उन्होंने कभी? अगेन मी? क्या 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 वापस बोलिए? काउच पे नहीं सोना पड़ा आपको जब आप ये शूटिंग कर रहे थे? नहीं नहीं, जब मुझे स्क्रिप्ट आती है तो सबसे पहले मैं उनको दिखाता हूँ, मैं पूछता हूँ कि ये करना है, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए. जब से ही वो बोलती हाँ तब मैं कर लेता हूँ. झूठ. जोक्स अबाउट, एक्चुअली ऐसा कुछ नहीं यार, मैं बहुत लकी हूँ कि देबिना भी इसी इंडस्ट्री से है, वो बहुत समझती है, क्योंकि अगर नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाता है कभी कभी आपको समझाने में या समझने में. तो इन दैट केस आई थिंक हम लोग बहुत दिनों से, बहुत सालों तक साथ में रहे हैं और एक दूसरे को बहुत ज़्यादा समझते हैं. सना, जस्टिन हियर. Sana, was there any apprehension while doing bold scenes? Because considering if not done right, they might look, end up looking cheap. So was there any apprehension in you while you were doing those scenes? Of course it was there, even before when I signed the film, I knew that there's going to be some hot scenes in the film, which was making me very nervous and giving me some sleepless nights. And jab hum shuru karne gaye shoot, and I got to know like one day before that tomorrow we'll be doing it, obviously I was very nervous, but I think it's very important that people you're working with you make you feel very comfortable firstly, which is definitely Vishal, Gurmeet, and
of course, my DOP also plays a very important role because he's the one who's going to film me. So I don't know what is the frame that he's going to set me. How am I going to look? Am I going to look nice? And it's a very thin line, you know, between looking sensuous and looking vulgar. But mujhe itna pata tha that I'm going to look very sensuous. Vishal is pro in making girls look so beautiful. And I can proudly say I have never looked this pretty in my life on screen. This I'm is going to be like... doesn't make boys beautiful. Thanks. You so, are. Yeah, I was like comfortable eventually. Ho gaya scene. I was just waiting ke ho jaye. But rightly hona bahut zaruri hai. And especially humne jitne bhi ye scenes, we've done it all in one take. So that's very important. So Sana, any plans perhaps to show the film to even Salman Khan for that matter, take his reaction, considering you guys good friends? Yeah, obviously, I'm sure, like everyone else is seeing it, I'm sure even he's going to see it. And wahan se bhi good wishes aaj aayi hai subah mein, so I'm very happy. Oh, he wished you for the film? He didn't wish me yet, but Sohail wished me. So I'm sure once he sees it, he'll wish me. Gurmeet Ashutosh here. Yeah, hi. जैसे कि आपके टीवी के ऊपर एक राम वाली इमेज थी, काफी मर्यादा पुरुषोत्तम वाली इमेज थी, यहाँ पे एक टोटली अलग ही इमेज नजर आ रही है. तो आप कौन सी इमेज को ज्यादा एंजॉय करते हैं? और ऑडियंस भी कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो जाएगी कि राम है या कौन? रावण है. बोल दीजिए, आप पूरा बोलिए. नहीं, एक्चुअली आप अगर देखेंगे तो मेरा पहला शो राम था, और उसके बाद मैंने गीत शो किया था जो कि अगेन बहुत ही पॉपुलर हुआ था. तो आप देखेंगे अलग अलग किरदार करने में मुझे ज़्यादा मज़ा आता है. और यू नो, बात ये नहीं है कि राम और रावण की. एक्चुअली बहुत लकी हूँ कि अगर राम प्ले किया उसके बाद रावण भी करने को मिले, तो इससे अच्छा क्या हो सकता है एज एन एक्टर. बट आपको अगर पर्सनली कौन सा करने में ज्यादा मजा है, ज्यादा आप एंजॉय करते हैं, कंफर्टेबल है कौन सा ऐसे? रावण में. राम तो कर चुका हूँ 2 साल. शर्मन, या जस्टिन, Shimo, while the genre of erotic thriller has been quite popular and successful, why don't we see many A-listers venture into it? I mean, why do you think that's not happening? I have no idea actually. And each one to his own, I guess, yeah. Whatever rocks your boat, whatever you think is exciting at that point of time, you go ahead and do it. And erotica is actually, it's a very fine line. Of course, this one is projected as an erotica. It is an erotica. But there are so many films that are presented out there which are not under the tagline of erotica, but there's more and beyond. So it's, I guess, everyone's choices. Rajneesh, आपको एक फिल्म में सनी लियोनी मिल जाती है, एक फिल्म में सना खान, आपकी वाइफ का क्या रिएक्शन है? म्यूजिक इंडिया से यहाँ पे. ओके, अच्छा यार, सनी इनफैक्ट 2 फिल्मों में, सो दिस वाज माय सेकंड फिल्म विद हर, या एंड 3 फिल्म बैक. वेल हाँ, सो आई थिंक सब एस के एस वाले नाम आ रहे हैं, सनी, सना एंड मो मे बी. I think nahi, my wife obviously she understands that this is cinema, this is acting, this is not, you're not doing it in real life, and there are about 20 to 50 people standing there, so aisa nahi hai ki aap maze le rahe hain, aap, you're literally, you are performing it, and you're performing it so that it's taken nicely, and you know, it's as Prakash ji, you know, so that the DOP Mr. Prakash Kutty, so that you know all the DOPs can shoot it nicely, so it's, there's a very thin line, and my wife understands that. Obviously, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होती है, लेकिन वो गुरमीत को धीरे धीरे समझ आएगी. पूछा किसने था? Finally. कौन किसने? मैंने बोला ना, बाहर मिलते हैं आज शाम को, एक हफ्ते बाद होगी जरूर. हेलो. आप माइक ले लीजिए सर, ये आखिरी सवाल होगा आज का, प्लीज माइक पे बोलिए. बोलिए. 2-3 बाकी है, अभी हमने शुरू किया. तो मेरा सवाल ये था कि सलमान आपसे बहुत ही क्लोज हैं, जब हिज स्टोरी देखी थी जरीन खान की, तो सलमान ने देखने के बाद बहुत क्रिटिसाइज किया था. आर यू रेडी फॉर दैट इफ सलमान डिडंट लाइक? नो नो, वन सेकंड, आई डोंट थिंक ही हैड क्रिटिसाइज्ड हिम. मैं था वो पूरे प्रोसेस में. इन फैक्ट ही हैड सेड दैट व्हाटएवर वर्क्स एट द बॉक्स ऑफिस. पर्सनली नहीं, पब्लिकली मैं बात कर रहा हूं. पब्लिकली तो हमें तो नहीं बताया था, आपको पर्सनली बोला होगा तो अलग बात है. जस्ट आप ही से क्वेश्चन कर लेता हूं मैं. एक शर्मन, सलमान मेरे बहुत अच्छे दोस्त नहीं हैं, लेकिन पूछ सकते हो. मेरा सवाल आपसे ये है कि आपको एज एन एक्टर हम बहुत ही सेंसिबल एक्टर जानते थे, जब रंगदेव बसंती और 3 इडियट्स देखा था, आखिर क्या वजह रही कि इस तरीके की फिल्में आप करने को राजी हुए? कैसे कन्विंस किया? ये तो सबसे पहला सवाल होना चाहिए कि इस चीज़ों के लिए मोटिवेट करना सबसे बड़ी बात है, कि आपको राजी करना ऐसे फिल्मों के लिए.
Why? आपको क्वेश्चन वर्क इज रिलीजन फॉर मी वर्क इज गॉड हर किस्म का काम एज एन एक्टर इज वेरी एक्साइटिंग एंड इंटरेस्टिंग फॉर मी हर किस्म की फिल्म की अपनी अपनी जगह होती है हर किस्म की फिल्म का अपना ऑडियंस होता है शायद किसी को इस किस्म की फिल्म पसंद ना हो और किसी को पसंद है और बहुत लोगों को पसंद है वो आपको हेट स्टोरी 3 के कलेक्शन से पता लग जाएगा तो आई वॉज इंस्पायर्ड बाई द कैरेक्टर बाई द स्टोरी बाई विशाल And so I did the film. Thank you so much, ladies and gentlemen. That's about it. We don't have time for questions anymore, but we do want to do a couple of photo opportunities at this point. Can I please request this really stunning cast with this really amazing movie to step forward, take in the limelight, and of course, हमारे दोस्त जो cameras के साथ हैं, आप ready रहें क्योंकि ये आपकी photo opportunities हैं. बड़े interesting सवाल आए हैं audience से. Thank you so much for joining us today, and of course, don't forget the film releases on the 2nd of December. Wajah Tum Ho, T-Series, of course, joining hands once again with their hit franchisee. Hate Story 2 and 3 ke baad, Vishal Pandya and T-Series films coming together. Featuring Gurmeet, there's also Sana, there's also Rajneesh, and there's Sharman Joshi. Thank you so much, ladies and gentlemen. Of course, solo pictures ke liye, we'll have to ask our cast members to stay back. Sharman will do with a couple of photos with you first. Thank you. Happy Friday to my friends who've come to see us today. Thank you so much for joining us. My name is Rohini. I'll see you again very soon. Yeah, thanks.